रब में है जनाजा आखिर ताज टूटा यस रब में है जनाजा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अर-रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا الممجد أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم وقاصب حقوقهم وقاتلهم أجمعين أما بعد فقد قال الإمام الباقر عليه السلام الكمال كل الكمال التفقه في الدين والصبر على النائبة والتقدير المعيشة. Today we have gathered to commemorate the martyrdom of our fifth Imam, Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam. And I had the honor of reciting a hadith narrated by the Imam in which the Imam states that the height of perfection in mankind is that he has the understanding of religion, he is patient when calamities fall upon him, and that he is able to prioritize his expenses. When we look at this hadith and we look at it from a whole, we see that when it comes in today's modern society, we unfortunately have separated knowledge into two aspects. One is religious education and one we classify as secular education. Secular education meaning modern sciences, mathematics, languages, history, and religious studies we classify as Islamic law, Islamic jurisprudence. But first we must understand that here Imam Muhammad Baqir alayhi salam is stating that the height of perfection is that we are able to understand our religion, meaning that it is not enough for me to know Islamic law, but it is far more important for me to understand the origins of the law and the reason why this law came into being. For example, namaz, prayer. We understand, we know the laws, the rules of how to pray. But how many of us have questioned ourselves or the scholars and done our own research into finding out why we need to pray or what is the reason? For example, in a 2 rakat namaz, you have to recite Surah Al-Hamd in both rakats. What is the reason behind it? And every other aspect of law, whatever law is pertained towards Islam, we must be able to look behind the actual law and try to understand where the law came from, why it came, what are the reasons for it. So that we are then better able to act upon that law. For example, the laws of fasting. You have to fast from sunrise to sunset in the holy month of Ramadan. Majority of us, the minute Ramadan comes about, we start fasting without questioning anything.
Right? All we know is that it is wajib, it is compulsory for me to fast in the holy month of Ramadan if I am fit and able to. But have you ever asked ourselves that why has it been stated that we must fast in the holy month of Ramadan? Especially in today's modern age, the youth ask the questions that how is it possible for me to fast 18 hours, 19 hours this past Ramadan, which was in June, where the heat of the summer goes in it 23, 24 degrees, and we are not able to fast. Why is it that Allah subhanahu wa ta'ala has made it compulsory for me when it is difficult, especially since Allah subhanahu wa ta'ala is all-knowing and He is not someone who oppresses? Therefore, we ask ourselves that why did this law come about? And today we've gathered to commemorate Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, whose period of Imamate was approximately 19 years. Where numerous titles were given to Imam Muhammad al-Baqir, the most important being Baqir. Historians, there are two historians. One is Ibn Khaliqan, who states that the title of Baqir was given because of the ample amount of knowledge that Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam had. Whereas Yaqubi and numerous other historians state that the title of Baqir was given because Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam split knowledge to such a level where it was able to be understood by every single person. Today, we have the same example that you have numerous teachers who give examples, who teach, yet the children are not able to understand. You have numerous other professors and teachers who teach in such a way that the child understands what he is being taught. Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam was the same, in such that he would split knowledge to such a level where everyone was able to understand according to their intellect. And numerous other aspects in regards to the life of Muhammad al-Baqir alayhi salam. He had the title of Baqir ilmun Nabiyyin, that the Holy Imam had the knowledge of all the prophets. We have a famous incident and narration going from the time of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, where he spoke to his companion Jabir ibn Abdullah and said, "O Jabir, you will have a long life, and there will come a time where you will meet the fifth Imam from my lineage. He will walk in the same manner that I will, he will have the same knowledge as me, and he will also have the same name as me." By the time Jabir ibn Abdullah reached the time of Muhammad Baqir alayhi salam, he had become elderly and had gone blind. So Jabir ibn Abdullah would sit on the streets of Medina and wait to hear the footsteps of the people walking by, so that he would be able to recognize the footsteps of Imam Muhammad Baqir alayhi salam, which would be the same as that of the Holy Prophet. There came a day where Imam Muhammad Baqir was walking by, and Jabir ibn Abdullah heard the footsteps of the Imam and recognized the footsteps to be the same as that of the Holy Prophet. He stood up and asked the Imam, "What is your name?" The Imam said, "My name is Muhammad." Jabir ibn Abdullah asked, "Who is your father?" "Because my father is Ali ibn Hussein." And Jabir ibn Abdullah, hearing this, said that, "I have a message for you from the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the message is that the Prophet said that when you see my son Muhammad, pass on my regards, give my salams to Baqir." Hearing this, Imam Muhammad Baqir started to weep and gathered as many people as possible and asked Jabir ibn Abdullah to narrate the story once again. Hearing the narration of the story from the mouth of Jabir ibn Abdullah, the companions of the Imam started to weep and said and gave their allegiance to the Imam once again.
And from here, the title of numerous incidents have taken place in regards to the knowledge of Imam Muhammad Baqir alayhi salam. You have the famous incident of the creation of the Islamic coin from the time of Imam Muhammad Baqir alayhi salam. Even if you look in today's encyclopedia, look under the category of coins, you will see that the first Islamic coin was coined by Imam Muhammad Baqir alayhi salam. But once again, if you're going deep into research in regards to the first Islamic currency, if you read the 17th edition of the British Encyclopedia under the terms of coins, Islamic coins, it has been stated in the 17th edition that the first founder of the Islamic currency was Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salam. But he was not able to bring that currency into play due to the fact that he was martyred before that. Now, coming back onto the topic, which is religious, the importance of religious knowledge in today's day and age. The biggest mistake that we as the followers of the Ahlul Bayt alayhi muslim make is that we separate Islamic knowledge from secular education or secular knowledge. We must understand that, and we must accept that secular knowledge is religious knowledge. There's no contradiction between Islam and modern day sciences, for example. Whatever we do, whatever knowledge we have, has been given to us by the Ahlul Bayt alayhi salam. Give an example of Jabir ibn Hayyan al-Kufi, who was the founder of the aeronautical map, a student of our sixth Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salam. The aeronautical map, which is still used by pilots today, was the creation of Jabir ibn Hayyan, who was a student of Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salam, who in turn was a student of his father, Imam Muhammad Baqir alayhi salam, and numerous other sciences today. When we look at when and how these sciences came into existence, we'll see that majority go back to the Ahlul Bayt alayhi salam. Al-Khwarizmi, who is the founder of algebra today, was a student of the Ahlul Bayt alayhi salam. Therefore, we must understand that every knowledge that we have has been taught to us by the Ahlul Bayt alayhi salam, and that we should not separate knowledge into religious and secular education. Every sciences that we are taught today, whether it be physics, chemistry, biology, mathematics, can all go back to the Ahlul Bayt alayhi salam. You study, you research the Ahlul Bayt, and here my advice is that the youth, when we look at role models and who we should keep as our role models, then we must look at none other than the Ahlul Bayt alayhi salam. Because if we look at the Ahlul Bayt alayhi salam as the perfect role models, the least we will become are like the companions of the Ahlul Bayt. The least we will become is like Salman al-Farsi, Abu Dharr al-Ghaffari, Miqdad. These are the companions of the Ahlul Bayt alayhi salam who 1400 years on are still remembered today. If we kept the Ahlul Bayt as our role models, we would and we will reach the same position as those companions of the Ahlul Bayt. And in today, once again, whenever we look at knowledge, look at it from the eyes of Islam. See what Islam, what religion, what the Ahlul Bayt alayhi salam have taught us about the modern day sciences. And I can guarantee that you will find resources in regards to sciences which are narrated by the Ahlul Bayt alayhi salam, which are narrated by Imam Muhammad Baqir alayhi salam, which are narrated by Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salam, which are narrated by Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salam. But it comes down to whether we ourselves want to study the correct knowledge and the correct sciences from the school of the Ahlul Bayt alayhi salam. You have the book, you have a book which is a collection of
scientific articles written by scientists from the University of Paris. And they've named their book. The first edition was called The Superman of Islam. And the second edition was, the volume was, the title was changed to The Superbrain of Islam. And these scientists have written articles in regards to sciences which go back to the teachings of Imam Ja'far al-Sadiq al-Islam. This book is available both in English, Urdu, and Farsi Arabic. But once again, it comes down to whether we ourselves are interested in understanding our religion. And for us to understand our religion, we need to increase our intellect and our knowledge of both Islam and modern sciences and the Ahlul Bayt alayhi wasalam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم اغن كل فقير اللهم اشف كل جائع اللهم اكس كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل عسير اللهم اصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالنا اللهم اغض عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل بسم الله وله الحمد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدها فملاقيه سامعین و ناظرین کرام قرآن کریم کتاب ہدایت ہے اور قیامت تک کے لیے اپنے پڑھنے والوں کی ہدایت کر رہا ہے کرتا رہے گا جو کوئی بھی قرآن کو اپنے مطالعے میں لے کے آتا ہے اور اسے پڑھنے لگتا ہے تو قرآن قاری سے گفتگو کرتا ہے جیسے میں نے اسی آیت کو پڑھا یا ایہا الانسان مخاطب کر رہا انسان کو اور مخاطب کر کے یہ کہہ رہا ہے انسان انک کادح الی ربک کدحا تو اپنے رب کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے اور ایک دن وہ آئے گا کہ اس سے مل جائے گا اس کی بارگاہ میں پہنچ جائے گا آپ ذرا سا ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ اگر کوئی کہیں کا سفر کر رہا ہو مسافر ہو تو مسافر اطمینان سے سفر اسی وقت کر سکتا ہے جب وہ راستے سے آگاہ ہو یا کم سے کم خود آگاہ نہ ہو تو کسی ایسے کے ساتھ میں ہو جو آگاہ ہو تو اس کا سفر مطمئن ہوگا اور اطمینان سے سفر کرے گا حقیقی معنوں میں اطمینان کے سفر کے لیے اطمینان بھرا سفر اسی وقت ہو سکتا ہے جب انسان خود اپنے سفر سے آگاہ ہو یا جس کا ساتھ اس نے پکڑا ہے وہ سفر کے بارے میں جانتا ہو سرکار مولا کائنات نے ہمیں زندگی کے اصولوں میں سے ایک اصل بتائی ہے اور فرمایا ہے کن عالماً او متعلماً تمہیں عالم بن کے جینا چاہیے یا متعلم شاگرد بن کر کے جینا چاہیے اور صاحب عالمین یا کسی عالم کے ساتھی بن کر کے رہنا چاہیے ایسی صورت میں انسان کا سفر اطمینان بخش ہوتا ہے
दूसरी बात मैं एक बात कहूँगा कि अगर आप मज़हब के जितनी इस्तेलाहों को देखिएगा, मज़हब में इस्तेमाल होने वाले जो अल्फाज हैं उन्हें देखिएगा, तो वह सारे के सारे अल्फाज रास्ते के मानी की तरफ लेकर के जाते हैं। जैसे दीन, दीन बोला जाए तो दीन के मानी में से एक माना रास्ता है। जैसे इमाम का फरमान है, अत्तकिया तो दीनी व दीनो आबाई, तकिया मेरा भी रास्ता है और मेरे आबाओ अजदाद का भी एक रास्ता है। यहाँ रास्ते के माने में है दीन। इसी तरीके से मज़हब चलने का रास्ता, मसलक चलने का रास्ता, इमाम रहबरी करने वाला, मामूम उस रहबर के पीछे चलने वाला, इक्तदा करने वाला, हज कस्त व इरादा, जितनी चीज़ों को ले लिए, नमाज या इबादत ले लें, इबादत, इबादत भी रास्ते के माने में है। जैसे तरीक़ मुअब्बत पुख्ता रास्ता, वाबुद रब का हत्ता जाती कल यकीन, अल्लाह के राह में चलते रहो यहाँ तक कि तुम्हें पहुँचने का यकीन हो जाए, जब तक यकीन हो, दिखने लगे मंजिल, दिखने लगे। सब के सब जो है रास्ते के माने में, क्यों? इंसान, इंसान सफ़र में है। ऐ इंसान, तो अल्लाह की तरफ बढ़ता हुआ चला जा रहा है, एक दिन वो आएगा कि तो उसकी बारगाह में पहुँच जाएगा। अजीज़ो, एक बात की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए इस ख़ास मौके पर जो हमारे और आपके पांचवें इमाम हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के शहादत से मुतअल्लिक़ है, दीन की अहमियत को उनवान करार दिया है, इल्म दीन की अहमियत को उनवान करार दिया है गुफ्तगू के लिए, तो ये सोचना चाहिए कि जो लोग बाबुल इल्म से वाबस्ता हों या बाकरुल इल्म से, बाकरुल उलूम से वाबस्ता हों, उन्हें इल्म दीन से कितना करीब होना चाहिए और दीनी उलूम से किस कदर आगाह होना चाहिए, या हर कम से कम इल्म दीन की अहमियत का अंदाज़ा होना चाहिए। जब तक अहमियत का अंदाज़ा नहीं होगा, उस वक्त तक आदमी उसकी तरफ बढ़ेगा नहीं और उसको पाने की सही और कोशिश नहीं करेगा। लिहाजा इसको रखते हुए, इस उनवान को जहन में रखते हुए मैंने इस आयत का भी इंतखाब किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलसल इस राह में हमें तवज्जो दिलाई है और उसके बाद सरकार बारी तआला के भेजे हुए हादियों ने हमें इस तरफ तवज्जो दिलाई है। गौर कीजिएगा, अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ ये कहा कि इन्नका कादहुन अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान इन्नका कादहुन अला रब्बिका कदहा, उसी के साथ साथ हमें जब खल किया तो उसको भी बयान किया, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैया, जब तुम इस दुनिया में आए हो तो तुम जानते कुछ नहीं थे, तो क्या ना जाहिल पैदा करके अल्लाह फख्र कर रहा? नहीं, अल्लाह तबारक व तआला बता रहा है कि तुम इस दुनिया में आए थे तो जानते कुछ नहीं थे, लेकिन जअललकुम समअ वल अबसारा वल अफदा लअल्लकुम तशकुरून, लेकिन मैंने तुम्हें कान दिए, आँखें दी और अक्ल दी, शायद तुम शुक्रगुजार बन जाओ। ये तीन चीज़ों का जो तस्करा किया है, ये तीन चीज़ें इल्म के हुसूल के ज़राए हैं। सबसे पहले इंसान कान के ज़रिए से इल्म हासिल करता है, बच्चा हो, इंतहाई चंद दिनों का हो, चंद घंटे का हो, कोई आवाज़ कान में अजनबी सी आती है, चौंक के उठ के बताता है मेरे अलावा कोई चीज़ है, घबरा के बताता है कि कहीं वो चीज़ मेरे लिए नुकसान दे ना हो, सहारा तलाश करता है वो कि मुझे सहारा मिल जाए, कि मैं तन्हा तो नहीं हूँ। एक कान के ज़रिए से इल्म हासिल करता है, बड़ा होता है उसकी आँख काम करने लगती है तो वो शनाख्त पैदा कर लेता है, पहचाने लगता है माँ बाप को, यानी अपनी हिफाजत के ज़रिए को पहचान लेता है, और बड़ा होता है तो अक्ल का इस्तेमाल करता है, आँख जितनी दूर तक काम कर रही होती है उससे आगे अपने अक्ल के ज़रिए से वो आगे की चीज़ को जानना चाहता है, कितनी दूर सितारे हैं उसे देख लेता है, पर जब अक्ल का इस्तेमाल करता है तो वो सोचने लगता है इसका भी तो कोई खालिक होगा ना, इसका भी तो कोई बनाने वाला होगा ना, इस तरीके से वो अपने माबूद तक पहुँच सकता है। ये बताया है अल्लाह तबारक व तआला ने। मैं चंद जुमले, चूँकि मुख्तसर से वक्त में ये बात कहनी है तो गौर तलब बात है, याद रखिएगा कि
इंसान अपनी फितरत में, यानी इंसान इस बात का मतकाजी है और उसके लिए एक तकाजा होता है कि उसको याद दहानी कराते रहें। और इसको भी अल्लाह ने कहा ذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, कि याद दहानियाँ मोमिनीन के लिए मुफीद होती हैं। इंसान अपनी फितरत के अतबार से, बल्कि मैं कह सकता हूँ इंसान अपनी फितरत में इल्म दोस्त है, इंसान अपनी फितरत में इज्जत तलब है, इंसान अपनी फितरत में तरक्की पसंद और कमाल जू है, ये सब उसके फितरत में पाया जाता है। वो इज्जत चाहता है, इल्म को दोस्त रखता है, तरक्की को पसंद करता है और कमाल के तलाश में लगा रहता है, उसको ढूंढता है, मगर अपनी अमली ज़िंदगी में ख़ता से मुतमईन नहीं कि उसके ख़ता नहीं होगी, उससे गलती नहीं होगी। न जाने किस चीज़ को इंसान इज्जत समझ ले, न जाने किस चीज़ को वाकई इल्म समझ ले। इसलिए ऐसी सूरत में हमें अल्लाह की तरफ से मासूम नुमाइंदगी की ज़रूरत है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर ये एहसान किया है कि हमें रसूल बातिन अक्ल दे करके भी, चूँकि अक्ल ख़ता और गलती की तरफ जा सकती है, ले तो नहीं जा सकती अक्ल, मगर इंसान पर चूंकि ख्वाहिशात का गलबा हो जाता है, इसलिए ख्वाहिशात के फैसले को कभी कभी इंसान अक्ली फैसला समझने लगता है, इस तरह वो गलतियां करने लगता है। उस रसूल बातिन की हिमायत के खातिर रसूल ज़ाहिर भी दिया है वो मासूम हादी की शक्ल में, लिहाजा हमें उनकी तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। और खसूसियत के साथ इस मौके पर मैं कहूँ कि हमारे पाँचवें इमाम बाकिरुल उलूम हैं, इल्म के रास्तों को वाह करने वाले हैं, अंधेरों में रोशनी दिखाने वाले हैं, लिहाजा उनसे हमें खाली याद मना करके ही तसल्ली नहीं कर लेना चाहिए, बल्कि उनके अफ़आल व किरदार व आमाल से ज़िंदगी का रास्ता तलाश करना चाहिए। अजीज़ो, जैसे मैं पहली ही बात पर, मैं हर चीज़ पर बात कह सकता हूँ मगर मुख्तसर वक्त में, खाली ये कि इंसान फितरत में इल्म दोस्त है, लेकिन वाकई मानों में वो किसको इल्म मानता है, वाकई वो इल्म है क्या? हो सकता है कि हम साइंसी दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो हमारी निगाह में अगर कोई इल्म है तो फ़कत साइंसी इल्म हो, इसलिए इस दौर में पैदा होने वाला शख्स जब बाकिरुल उलूम के बारे में सुनता है या पढ़ता है तो उसके जहन में पहले ही ये सवाल पैदा होता है कि अगर वो बाकिरुल उलूम हैं तो उन्हीं ने इल्म से मुतालिक और साइंसी उलूम से मुतालिक क्या तालीमात दी हैं। अजीज़ो, सवाल मुनासिब है, जानना चाहिए, और यकीनन उन्हीं ने इस तरह की चीज़ें बयान भी की हैं, बताई भी हैं, लेकिन ये सोचना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से आने वाले हादीन की इमामत व रिसालत यानी उनकी ज़िम्मेदारी क्या थी, दुनिया बनाना और दुनिया में आराम के असबाब को बताना, या कि इंसान के अंदर, जिस्म के अंदर जो वाकई वजूद है रूह, उसको सुकून पहुंचाना और अल्लाह और माबूद तक पहुंचा देना, उससे मरबूत कर देना। पहले इस फ़लसफ़े को आदमी समझ लेगा कि आया आराम पहुंचाने के लिए वो आए हैं या सुकून का रास्ता दिखाने के लिए आए हैं। इंसान आराम तलब है, और ख़ुसूसन साइंसी उलूम को देखा जाए तो साइंसी उलूम का नतीजा जो भी सामने आया है वो आराम का सबब है, इंसान के जिस्म को आराम पहुंचाता है। सुकून उससे मिलता है नहीं, जिस्म आराम तलब है, रूह सुकून को तलाश करती है। अगर इंसान की रूह को सुकून मिल जाए, इत्मीनान मिल जाए, तो जिस्म अगर तकलीफ़ों में भी होता है तब भी आदमी मुतमईन होता है। वह अगर यूं ही ज़मीन पर लेटा होगा, धूप में होगा, मगर रूह मुतमईन है तो सुकून की ज़िंदगी गुजारेगा। अजीज़ो, इसलिए मैं कहूँगा इल्म को जानना, इल्म, यकीन जानिए कि इल्म को अगर हम और आप तलाश करना चाहें तो मैं इतनी बात ज़रूर कह दूँ, मैं किसी इल्म को,
हज़ारों किस्में हैं, हज़ारों मौजूआत हैं इल्म के, और वो सारे के सारे उलूम हैं। लेकिन सच्चाई मानों में अगर देखा जाए, वाकई इल्म वो इल्म होता है जो इंसान को फ़ायदा पहुंचाए। जब फ़ायदे की बात होती है तो फ़ायदा हम जिस्मानी ही एतबार से देखते हैं कि जिस्म को कितना उस इल्म से फ़ायदा पहुंच रहा है, चाहे दौलत की शक्ल में इल्म हासिल किया और इल्म से हमें दौलत मिल रही है, या इल्म के नतीजे में हमने किसी चीज़ की ईजाद की है और उससे हमारे जिस्म को फ़ायदा पहुंच रहा है। ये दुनिया की ज़िंदगी कितनी, अगर हमारा सफ़र तवील है और कहीं तक जाना है तो इल्म ऐसा होना चाहिए वहाँ तक को हमें फ़ायदा पहुँचाए, वहाँ तक के लिए हमें फ़ायदा पहुँचाए। हैं सारे उलूम मगर वाकई इल्म वो होगा जो फ़ायदा पहुँचाए इब्तदा से लेकर के इंतहा तक, वहाँ तक फ़ायदा पहुँचाए तो यकीनन, यानी वो फ़ायदा जो सुकून का ज़रिया हो। अगर इस एतबार से देखें तो इल्म दीन ही एक दी ए इल्म बचता है जो मुफीद है इब्तदा से लेकर के इंतहा तक। इल्म दीन को देखा जाए तो इल्म दीन क़ानून बंदगी और निज़ाम ज़िंदगी का नाम है। अगर इंसान जो है इल्म दीन को हासिल कर ले तो बंदगी के उसूलों को जान लेगा, बंदगी के दस्तूर को जानेगा और ज़िंदगी के निज़ाम को सीख लेगा। बंदगी के उन्वान से वो अल्लाह तक पहुँचने, उसके मुलाकात तक के सारी बातों को जान लेगा, जानेगा और मुतमईन जाएगा और सारे रास्तों से वह आगाह रहेगा। इसलिए इल्म दीन की तालीम और उसका जानना ज़रूरी कितना अहम है। हम नबी करीम के कौल को सिर्फ इतना ही पढ़ते हैं कि नबी करीम ने फरमाया है कि तलबुल इल्म फरीज़ा अला कुल मुस्लिम, हर मुसलमान पर इल्म का हासिल करना वाजिब और ज़रूरी है, हर मुसलमान के लिए वाजिब और ज़रूरी है। मगर नबी करीम ने इससे आगे भी जुमले इरशाद फरमाए और उससे आगे ये इरशाद फरमाते कि इसी इल्म दीन से रब की पहचान होती है, उसी इल्म से तलबुल इल्म इल्म का, कि उस इल्म के ज़रिए से रब की पहचान और रब की इबादत होती है। अगर ये इल्म ना हो तो सारे उलूम में जिस इल्म से रब की पहचान हो, रब की इबादत की जा सके, वो कौन सा इल्म है? इल्म दीन है। अगर हकीकी मानों में देखा जाए तो वाकई इल्म इल्म दीन है। बाकी जितने उलूम कहे जाते हैं उसके लिए एक लफ्ज़ कहा जा सकता है, फ़ज़ल है, शरफ़ है। इल्म दीन वाकई मानों में इल्म है और बाकी शरफ़ है। इसका दीन मुखालिफ नहीं है, बल्कि मैं कह सकता हूँ इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में जो जामिया, जो दानिशगाह, जो यूनिवर्सिटी कायम की जिसमें एक ही वक्त में कम से कम 4,000 पढ़ने वाले थे और जिसमें सारे उलूम के शोबे मौजूद थे, पढ़ाए जा रहे थे, गोए इमाम ने कायम करके सारे उलूम को पढ़ा के बताया कि इस इल्म को तकसीम न करें कि फ़लाँ इल्म दीनी इल्म है और फलां इल्म जो है दुनियावी इल्म है। नहीं नहीं, सब दीनी इल्म हैं, मगर जिन्हें हम दीनी इल्म कहते हैं उसमें वाकई इल्म दीन इल्म की मंजिल रखता है और नूर है, रोशनी है, हिदायत करने वाला, और बाकी वो उलूम हैं जो शरफ और इज्जत का सबब बनते हैं। लिहाजा दीन किसी चीज़ का मुखालिफ नहीं, वो शरफ है। और अपने मुतमिनान बख्श ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरत है कि हम इल्म दीन को हासिल करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक इनायत फरमाए कि हम इल्म दीन को हासिल करें। एक मरतबा हम हिसाब किताब करें कि इतना ज़रूरी इल्म के सिलसिले में हमने ज़िंदगी के कितने घंटे लगाए हैं। यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा। औदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहादत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की ताज़ियत पेश करते हैं, और चूंकि आप पांचवें इमाम हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांचवें हकीकी जानशीन हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि आपके नाम
पांच नुकात को पेश करें ताकि हम सब की नजात का जरिया बन सकें। पहला नुकता ये कि आप अपनी वालिदा और अपने वालिद दोनों की जानिब से फातिमी कहलाते हैं, यानी आपके दादा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं तो आपके नाना इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम हैं। दूसरा नुकता ये कि आप करबलाए मुअल्ला में तमाम उस वाकये के चश्मदीद गवाह भी हैं। आपकी उम्र उस वक्त अगरचे पांच साल से कम थी, वो ये कि आप दुश्मनों की निगाहों से ओझल रहे हैं, गोया कि आपकी ये गैबत सुगरा का दौर था। इस तरह हम अपने जमाने के इमाम की गैबत का यकीन पांचवें इमाम की करबला में गैबत सुगरा से हासिल कर सकते हैं। तीसरा नुक्ता ये कि आप वो इमाम हैं कि जिनकी बशारत सरकार दो आलम ने अस्हाब रसूल में से खास सहाबी जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी को दी, और न तन्हा बताया कि नाम क्या होगा और लकब क्या होगा, साथ में ये भी फरमाया कि जाबिर तुम खुशनसीब हो कि तुम मेरे पांचवें जानशीन से मुलाकात करोगे और जिनका लकब होगा बाकिर। तो आपको सरकार दो आलम ने अपना सलाम खास भी जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह के जरिए से पहुंचाया। चौथा नुक्ता ये कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने अपने इस पांचवीं हुज्जत के इमामत के दौर में बनू उमैया के पांच हुक्मरानों को हुकूमत दी और उनसे छीन ली, गोया के आप पांचवें इमाम की जिंदगी में पांच हुक्मरान आए और चले गए और आपके इख्तदार में किसी तरह की कोई कमी नहीं आई। और पांचवा नुक्ता ये कि आपका लकब जो बाकिरुल उलूम है, यानी उलूम को खोल खोल के बयान कर देने वाला, तो आपको अल्लाह ने ये सआदत बख्शी कि आपने पहली मरतबा जजीरे अरब ऐसे इल्मी माहौल को पैदा किया कि जहां पर दोस्त दुश्मन हत्ता काफिर भी आकर के आपके इल्म से फैजियाब हुआ करते थे। चुनाचे आपके इल्म व मारिफत से फायदा उठाने वालों ने भरपूर फायदा उठाया। आखिर में आपकी नूरानी शख्सियत से एक नूरानी हदीस पेश करके इजाजत चाहेंगे कि आपने फरमाया, मा मिन शैइन अहब इलल्लाहि अज़्ज़ा वजल मिन अमलिन युदावमु अलैह व इन कल। फरमाया कि अल्लाह सुबहानहु ताला की निगाह में कोई शय इससे ज्यादा महबूब और प्यारी नहीं कि कोई नेक अमल जारी रखे और इस्तेमरार के साथ उसको करता रहे, अगरचे वो अमल छोटा ही क्यों ना हो। हम सबको अल्लाह सुब्हानहु ताला छोटे छोटे नेक कामों की भी तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सिर्फ में है जनाजा आखिर ताज उठा, सिर्फ में है जनाजा। अलैहिस्सलाम की अगर आप देखें तो 57 हिजरी में, 57 हिजरत में इमाम की हिजरत में विलादत है, और करबला के वाक़े के वक्त यानी अव्वल रजब पहली रजब को इमाम की विलादत है 57 हिजरी में। करबला 10 मुहर्रम में आप 6 यानी 3.5 साल के थे, और 61 हिजरी में वाक़ करबला हुआ है, 3.5 साल के थे, और आपने बेइंतहा रवायात नकल की हैं वाक़ करबला की, मसाइब की बहुत सी रवायात मैं आखिर में एक भी पेश करूँगा। तो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने वाक़ करबला देखा कमसिनी के अंदर, और फिर कैद रहे, कैद को देखा, और कैद के बाद जब आप 61 हिजरी का वाक़ देख चुके, फिर कैद सलासिल देखी आपने मुसलसल अपने बाबा को, और यहाँ तक एक रिवायत है मैं आखिर में पेश करूँगा इंशाल्लाह कि कैद में क्या कुछ देखा आपने, कि आप करबला से फिर कूफा, कूफा से फिर हलब और दमिश्क, सारी कैद सलासिल देखी।
उसके बाद फिर इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम का पूरा दौर 95 हिजरी में इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम की शहादत है। तो 3.5 साल इमाम हुसैन की इमामत में रहे, 35 साल अपने बाबा की इमामत में रहे, और जब ऑलमोस्ट 39 थे, 38 and a half, 39, उस वक्त इमामत मनसब इमामत को संभाला आपने, और जो आपका जो पूरा दौर 114 हिजरी में फिर आपकी शहादत है, 7 ज़िलहिज को, 7 ज़िलहिज शहादत है, और इमाम की शहादत पे इख्तलाफ नहीं है। आपने उस दौर में जो आपका तकरीबन 19 साल दौर इमामत है, 19.5 साल, उसमें मुसलसल तकरीबन 20 साल के करीब आपने जितनी अहादीस बयान की हैं कि जैसे ही दोबारा अहल बैत से पाबंदियां उठीं तो इमाम मोहम्मद बाकिर का लकब है बाकिरुल उलूम, बाकिरुल उलूम, कि जब बनी उमैया और बनी अब्बास आपस में जंग कर रहे थे, उसके बाद जब बनी अब्बास हुकूमत में आ गए और अब्दुल्लाह सफ़ाह, अब्दुल्लाह सफ़ाह पहला खलीफा है बनी अब्बास का, सफ़ाह यानी खून बहाने वाला, उसने इतना खून बहाया आने के बाद, और इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम को जब बुलाया और इमाम उस वक्त सफ़ेद रीश हो चुके थे, तो इमाम से कहा ज़रा आपकी आजमाइश हो जाए, आपका इम्तहान हो जाए। और एक मरतबा बहुत दूर फासले पे उसने एक जो तीर कमान का टारगेट रखा जाता था, जिसे आप लोग टारगेट कहते हैं इंग्लिश के अंदर, बहुत दूर निशाना रखा, उसे उर्दू में हम लोग निशाना कहते हैं, निशाना बहुत दूर रखा, और इमाम का वो सोचता था कि नज़र कमज़ोर हो गई होगी, तो इमाम के हाथ में सामने रखा एक लाके तीर कमान रखा, कमान बो एंड एरो रखा, कहा कि आप निशाना लगाइए। इमाम ने कहा मुझे बाज रख, मैं निशाना नहीं लगाना चाहता। कहा कि नहीं, ज़रा आजमाइश हो जाए आपकी। अच्छा, निशाना चूक जाना, या इसे कहते हैं चूकना यानी मिस्टेक हो जाना, इमाम मासूम से मिस्टेक नहीं होती। ये शियों के अंदर नज़रिया शुरू से है कि इमाम से ख़ता नहीं होती। पता नहीं अगर बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही है, इमाम से ख़ता नहीं होती, इसको कहते हैं उर्दू में कहते हैं ख़ता हो गया, निशाना चूक गया या ख़ता हो गया। तो अब इमाम के मुतालिक मशहूर था ना कि इमाम ख़ता नहीं करते, तो उसने कहा कि अभी आपकी आजमाइश हो जाती है, सामने आपके निशाना है, ज़रा टारगेट के ऊपर तीर लगा के दिखाइए, अगर चूक जाए आप, ख़ता हो जाए, इसका मतलब आप इमाम नहीं हैं। इमाम ने कहा मुझे बाज रख। अब वो और ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया कि बार बार मना कर रहे हैं, इसका मतलब है ये अंडर कॉन्फिडेंट है माज़ल्ला, या ये टालने की कोशिश कर रहे हैं, ये घबरा रहे हैं। तो ओवर कॉन्फिडेंट होकर कहा कि नहीं, आपको निशाना लगाना होगा, मंसूर दवानकी, और ये कहा कि नहीं आप निशाना लगाइए। अब अब्बास सफ़ा, अब्दुल्लाह सफ़ा ने, इमाम ने एक मरतबा कहा कि फिर ये तीर कम है, अगर तू चाहता है कि मैं निशाना लगाऊं तो जो तूने तीर रखे हैं ये कम है। कहा कि नहीं, निशाना एक है। इमाम ने कहा नहीं, जितने तीर रख सकता है रख दे मेरे सामने। बहुत से तीर लाके रखे गए, इमाम ने कमान उठाई, तीर अपने कमान में पैवस किया, और बहुत ज़्यादा कॉन्सनट्रेट करने के बाद, क्योंकि मैं खुद इसमें रहा हूँ, बहुत कॉन्सनट्रेट करना पड़ता है, उसके बाद फिर आप छोड़ते हैं तीर को, तीर फिर निशाने पर जाता है। अगर आप बगैर देखे फ़ौरन चला दें तो निशाने पर नहीं जाता, देखना पड़ता है, कॉन्सनट्रेट करना पड़ता है, हम आपको हर चीज़ को देखते हैं, बाजू को सीधे रखना पड़ता है, किस बुलंदी से तीर को चलाएंगे तो फिर इंसान निशाने पे पहुंचता है। इमाम ने फौरन कमान में तीर रखा और तीर चलाया सीधा जाके टारगेट पे, जिसे बाज़ों का इंग्लिश में बुज़ा भी कहा जाता है, बिल्कुल जो टारगेट के ऊपर एन निशाने के ऊपर जाके तीर लगा। सबने देखा, ताज्जुब करने लगे, सब लोग एक मरतबा कहने लगे अल्लाह अकबर। अभी सब लोग अल्लाह अकबर कह रहे थे, इमाम ने दूसरा तीर उठाया, कमान में रखा और फौरन तीर चलाया, वो पहले तीर की पुश्त में जाके पैवस्त हुआ। इमाम ने तीसरा तीर उठाया, वो दूसरे तीर की पुश्त में जाके पैवस्त हुआ। करते करते इमाम ने 9 तीर चलाए एक के बाद एक, वो सब एक दूसरे की पुश्त में पैवस्त होते रहे। खुद अब्दुल्लाह सफ़ा खड़ा हुआ, कहा कि फरजंदे रसूल बस कीजिए, अगर आप 100 तीर भी चलाएंगे हमें यकीन है कि कोई भी आपका निशाना खता नहीं होगा। इमाम का निशाना कभी ख़ता नहीं होगा क्योंकि इमाम ख़ता नहीं करते। कहा कि हम तो ताज्जुब कर रहे थे कि इमाम इस बुढ़ापे में कैसे ख़ता नहीं कर सकते, अब यकीन हुआ कि नहीं, इमाम वाकई ख़ता नहीं करते। इमाम उसे कहा जाता है कि जो कभी ख़ता नहीं करता, आज़ जाने के दामी। ये इमाम ने अपनी उस सन साल के अंदर इस्मत की वहाँ पर सबसे गवाही ली, कहा कि तुम अब मानते हो कि जिसे अल्लाह बनाता है, जिसे अल्लाह चुनता है, जिसे अल्लाह मुंतखब करता है, जो अल्लाह की तरफ से आता है, वो आम जैसा नहीं होता, आम लोगों जैसा नहीं होता, वो बरगुजी
پسندیدہ ہوتا ہے وہ چوزن ہوتا ہے تو اب ایک مرتبہ امام نے اب وہاں پہ مناظرے ہیں امام علیہ السلام کے کہ اگر وقت ہوتا تو میں تھوڑا تفصیل میں جاتا مجھے کہا گیا تھا 40 سے 50 منٹس کے اندر اندر بات کو مکمل کریں تھوڑا سا میں اگر وقت لوں گا اور 5-10 منٹ اس کے بعد میں امام صاحب پیش کروں گا تو اب امام علیہ السلام کے اگر آپ دیکھیں تو بہت سے مناظرے ہیں ایک خود سے امام جعفر صادق علیہ السلام نے روایت کی ہے کہ میرے بابا مدینے میں تھے کہ مدینے میں ایک بستی تھی عیسائیوں کی میرے بابا سفر کر رہے تھے تو مجھ سے کہنے لگے کہ آؤ چلتے ہیں یہ پوپ آیا ہوا تھا اس زمانے میں بابا عربی میں کہا جاتا ہے تو جو ان کا عیسائیوں کا کرسچنز کا جو پوپ ہے اس زمانے میں آج بشپ جو بھی کہہ لیجیے تو پوپ آیا ہوا تھا کہا کہ آؤ ہم بھی چلتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام کہہ لیں گے میں فوراً اپنے بابا کے ساتھ چلا تو سارے عیسائی کھڑے تھے بہت مجمع تھا عیسائیوں کا کہ جیسے ہی پوپ نے دور سے دیکھا کہ بھی دو ایسی ہستیاں آ رہی ہیں جن کے چہرے پہ بہت جلال ہے ہیبت ہے ان کے چہرے عیسائیوں جیسے نہیں ہیں بلکہ بہت پرروب ہے تو ایک مرتبہ عیسائیوں سے کہنے لگا کہ ہٹو ان دونوں کو راستہ دو یہ دونوں آگے تشریف لے آئے ایک مرتبہ سارے عیسائی ہٹے امام کو راستہ دیا دونوں ائمہ علیہ السلام دونوں امام آگے آئے جیسے تشریف لائے تو فوراً اس نے مخاطب ہو کے امام علیہ السلام سے کہا کہا کہ آپ ہمارے ماننے والوں میں سے ہیں عیسائی ہیں یا محمد کے پیروکار ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا تو امام نے فوراً کہا کہ ہم امت مرحومہ میں سے ہیں امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں امام سے جیسے اس نے سوال کیا تھا امام نے کہا کہ ہم امت رسول خدا میں سے ہیں بڑے احترام سے نام لیا تو اس نے فوراً سوال کیا اس نے کہا کہ یہ بتائیے آپ اس امت کے علماء میں سے ہیں یا جہلا میں سے ہیں آپ عالم ہیں یا آپ جاہل ہیں تو امام نے کہا میں جاہل نہیں ہوں پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں جو باقر جسے رسول خدا نے باقر العلوم کا لقب دیا ہو باقر العلوم یعنی تمام علوم کو دوبارہ زمین سے کاشت کرنے والے تمام علوم کو دوبارہ کاشت کرنے والے زمین سے دوبارہ اگانے والے ان سے جب پوچھا کہ آپ عالم ہیں یا جاہل ہیں تو امام نے کہا میں جاہل نہیں یہ نہیں کہا میں عالم ہوں پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں کہا میں جاہل نہیں ہوں اب اس نے کہا کہ اچھا میں کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے میرے سوال کا جواب دیں گے امام نے کہا سوال کا جواب کیوں نہیں دوں گا کہا اچھا یہ بتائیے وہ کون سی زمین ہے کہ جہاں پہ آج تک کبھی سورج نہ اس سے پہلے چمکا نہ اس کے بعد کہ بس ایک دفعہ چمکا وہ کب اس زمین پہ سورج چمکا تھا اور کون سی سرزمین ہے تو امام نے فوراً کہا بہت آسان سوال ہے جب جناب موسیٰ کے لیے نیل کو اللہ نے شگافتہ کیا تھا تو فلسطین مصر سے پار کرنے کے لیے تو اس مقام پہ ایک مرتبہ جب سمندر ہٹا تو ایک مرتبہ وہاں پہ سورج چمکا نہ اس سے پہلے کبھی سورج چمکا تھا نہ اس کے بعد کبھی سورج چمکا ہے اس مقام پہ بس ایک مرتبہ سورج چمکا تھا تو کہا آپ نے تو کہا تھا کہ آپ عالم نہیں ہیں امام نے کہا نہیں تو نے غور سے نہیں سنا تھا میں نے کہا تھا میں جاہل نہیں ہوں پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں کبھی آپ نے تو کہا یعنی امام نے کہا نہیں میں نے کہا میں جاہل نہیں ہوں کہا کہ آپ نے اچھا سوال دیا ایک اور سوال کرنا چاہوں گا امام نے کہا ہاں سوال کر لے کہا اچھا یہ بتائیے کہ کون سے دو بھائی ہیں جو ایک ہی دن پیدا ہوئے جڑواں بھائی تھے ایک ہی دن دونوں کا انتقال ہوا لیکن ایک دوسرے سے 100 سال بڑا تھا امام نے کہا یہ قرآن میں بھی آیا ہے تمہارے ہاں انجیل میں بھی ہے وہ عزیر اور عزیرہ دو بھائی تھے ایک ہی دن پیدا ہوئے ایک ہی دن انتقال ہوا لیکن اللہ نے ایک کو 100 سال کے لیے سلا دیا تھا اس لیے وہ 100 سال دوسرے بھائی سے چھوٹا رہ گیا وہ اپنی ایجنگ پروسیس میں لگا رہا ان کی ایج رک گئی 49 تھے جب سوئے بھائی 149 ہو گیا یہ 100 سال تک سوتے رہے قرآن کے اندر آیت ہے کہ اللہ نے جب انہوں نے سوال کیا پروردگارہ کہ تم مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے اللہ نے سوال کیا اولم تومن کیا ایمان نہیں رکھتے کہا ایمان رکھتا ہوں صرف دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ نے کہا کہ یہاں پہ سو جاؤ اپنے گدھے کو باندھو کھانا رکھو سو جاؤ جب سو کے اٹھے اللہ نے پوچھا کم لبستا کتنا عرصہ سوئے ہو تو آپ نے فوراً فرمایا لبستو یوم او بعد یوم میں ایک دن یا دن کا کچھ حصہ سویا ہوں توجہ ہے لوگوں کی میرے ساتھ ایک دن سویا ہوں یا دن کا بھی کچھ حصہ سویا ہوں اللہ نے فوراً جواب دیا بل لبستا میں تھا عام نہیں تم 100 سال سوتے رہے ہو 100 سال سوتے رہو بل لبستا میں تھا عام تم 100 سال سوتے رہے ہو تم نے کہا تھا نا میں مردے کیسے زندہ کروں گا ذرا ایک مرتبہ دیکھو انظر الی حمارک ذرا اپنے گدھے کو دیکھو
और खाने को देखो, कैफियत असन्ना कैसा, सब कुछ खत्म हो चुका। अभी दोबारा गधे की हड्डियां पाउडर बन चुकी हैं, दोबारा हड्डियां बनेंगी, हड्डियां बनी, गोश्त चढ़ने लगा, पोस्ट बनने लगी, खून दौड़ने लगा और गधा गधा बन के सामने आ गया। तो फौरन एक बात तो वाजे हो गई कि अगर एक गधा किसी नबी के साथ 100 साल भी सोता रहे तब भी गधा ही रहता है। अगर पहुंच गए तो पहुंच गए। तब एक मरतबा गधा उठा और जनाबे उज़ैर ने देखा, जब घर पहुंचे तो भाई से जाके कहा कि भाई मैं वापस आया हूं। तो भाई ने फौरन उज़ैरा ने कहा कि तुम्हारी इतनी शबाहत है मेरे भाई उज़ैर से कि मैं बता नहीं सकता। तो उन्होंने कहा कि शबाहत नहीं है, मैं ही तुम्हारा भाई उज़ैर हूं, 100 साल तक सोता रहा, अल्लाह ने मुझे सुला दिया था दिखाने के लिए कि उसकी कुदरत कितनी ज्यादा है। तो कहा कि फिर वो 1 साल बाद दोनों का इंतकाल हुआ और दोनों 100 साल का फासला इसलिए आ गया। तो ये अजीजाने गिरामी और सवाल किए, वक्त नहीं कि उसने जब सवाल किए तो बाकिरुल उलूम ने उस तरह से जवाब दिया जैसा कि हक था। उस ईसाई ने सबको कहा कि आइंदा इनसे कोई सवाल ना करे। कहा क्यों? तो उसने अपने जो पादरी थे उन सबसे कहा कि अगर लोग इससे ज्यादा सवाल करेंगे तो लोग हमें मानना कम कर देंगे, इसी को ज्यादा मानना शुरू कर देंगे, लोग इनके रास्ते पर चल पड़ेंगे, इनको ज्यादा जहमत ना देना सवाल करने की, आइंदा कोई इनसे सवाल ना करे। रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा। बादल यतीमी का है, बादल यतीमी का है, जाफर के सर पे छाया, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा। लेकर चले हैं जख्म दिल में लिए बहतर, कर चले हैं जख्म दिल में लिए बहतर, देखा है कम सिनी में, देखा है कम सिनी में मंजर जो करबला का, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा। करते थे याद रो कर असगर की माँ को बाकर, करते थे याद रो कर असगर की माँ को बाकर, करबल के बाद पाया, करबल के बाद पाया पानी ना कोई साया, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा। हाय लम्हा था हश्र का वो, जब बाप और बेटा, लम्हा था हश्र का वो, जब बाप और बेटा मिलकर बना रहे थे, मिलकर बना रहे थे, हाय तुर्बते सकीना, आखिर ताज उठा, यस रब में है जनाजा, आखिर ताज उठा।
تھا یثرب میں ہے جنازہ آخر تاج اٹھا ایک پل نہ چین پایا باقر نے زندگی میں ایک پل نہ چین پایا باقر نے زندگی میں چالیس سال بابا چالیس سال بابا کو خون روتے دیکھا باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا ہائے مولا ملا ہے تم کو تابوت بھی کفن بھی مولا ملا ہے تم کو تابوت بھی کفن بھی بے غسل و بے کفن تھا بے غسل و بے کفن تھا مقتل میں شہ کا لاشا باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا رکتے نہیں ہیں آنسو مولا کے وقت آخر رکتے نہیں ہیں آنسو مولا کے وقت آخر کیا یاد آ رہا ہے کیا یاد آ رہا ہے اصغر کا مسکرانا باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا خیرات درد ملتی میسم کو ہے یہی سے خیرات درد ملتی سم کو ہے یہی سے کیونکہ جہان والو کیونکہ جہان والو یہ در ہے حلتا کا باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا بادل یتیمی کا ہے بادل یتیمی کا ہے جعفر کے سر پہ چھایا باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا یثرب میں ہے جنازہ باقر تاج اٹھا ہائے باقر باقر ہائے ہائے باقر ہائے ہائے باقر ہائے ہائے باقر